Hello, hello. My name is Hariharan Iyer, and I'm live already, but I'm going to start my show, the Entertainer Show, Legends of Bollywood series, episode 2, and I'm going to pay tribute to Kishore Kumar today. So just hang on with me for a while, and if anyone of you has joined on this live show already, you can just put a hi in the comment section. I can welcome you. So I'm absolutely delighted to present the second episode of the Entertainer Show, Legends of Bollywood, and we're going to talk about Kishore Kumar this time. Last Saturday, we spoke about the great Mohammed Rafi, right? So we're going to learn a few things from the life of Kishore Kumar, some anecdotes, some wonderful songs. So it's going to be power packed next 30 minutes or so. So be with me, and I'm just going to wait for just a few more minutes. So we let people join in, and I suppose the notification would have gone that I'm live. So we just wait for some people to join in, and then we can kind of get started. Right? So, yes, so we'll just be a little patient here, and we're going to start in the next just a few moments. So, and I think it's going to be very exciting today. Kishore Kumar, such a popular singer even today. And it's going to be fun. I'm looking forward to presenting this entertainer show for all of you. For just a little while, and then we'll be on our way. Right. Wonderful. You could put a hi and you could say hello. And you could just tell me that you are there. Yes, Gangadhar, thank you so much. Thank you so much, Gangadhar. Nice to have you here. Gangadhar, if you could just confirm to me that my voice is coming through very clearly. You can just put in the comments, yes. If you can hear me very clearly. Yes. Yeah, thank you, Gangadhar. That confirmation gives me a little bit more comfort right now to get the show started. We'll just wait for a little while. Hang in there, Gangadhar. And it's wonderful to have you on the show already with us. So we'll just wait for just a little bit while, and then we'll be very much on our way. And it's the Entertainer Show tribute to Kishore Kumar. Yes, Gangadhar, how are you also doing? I'm doing good, Gangadhar, and I hope you are also doing good. And maybe we can have a little bit more comments from people who are joining in. You could just say a hi to us so that we know that you're with us. You can start putting in your comments. Right. Maybe a minute or so, and we'll be on our way. Okay, another minute or so and we'll be on our way. And I hope to regale you with some very interesting anecdotes, some wonderful, amazing songs from the Kishore Kumar legacy that we have. Great. So let's start the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
One. And here we go. So, hello and namaste. My name is Hariharan Iyer, the Enter Trainer, and I'm so delighted to welcome you to the second episode of the Enter Trainer Show. It's the Legends of Bollywood series right now, and today we're going to pay tribute to the one and only and the most amazing playback singer India has ever produced, Kishore Kumar. Last week, we had the privilege, the honor and the pleasure of launching the show with the amazing, amazing Mohammed Rafi Saab. And today, we are going to talk about Kishore Kumar. Kuch Kishore Kumar ke gaane bhi gaayenge. Kuch Kishore Kumar ke zindagi se kuch seekhne ki koshish karenge. What is the Entertainer Show all about? Entertainer Show mein aapko entertainment bhi milta hai aur aapko kuch seekhne ko bhi milta hai. That's what the Entertainer Show is all about. तो चलिए हम शुरू करते हैं. तेरे जैसा यार कहाँ, कहाँ ऐसा यार आना, याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना. तेरे जैसा यार कहाँ, कहाँ ऐसा यार आना. किशोर कुमार सही मायने में सभी के दोस्त थे, सभी के यार थे, सभी के मित्र थे. और उनसे, उनके जीवन से अगर हमें एक बात सीखने को मिलती है, तो जिस तरीके से वो अपने को आर्टिस्ट के साथ, अपने म्यूजिक डायरेक्टर्स के साथ, अपने म्यूजिशियंस के साथ, अपने अपने जो जिनके लिए वो प्लेबैक सिंगिंग करते हैं उनके साथ एक तरीके का रिश्ता बनाते थे, एक फन लविंग इंडिविजुअल. किशोर कुमार के बारे में बहुत सारे किस्से हैं कि कैसे वो रिकॉर्डिंग में पहुंचते थे और पूरा हंसी मजाक रहता था वहां पर. और कभी कभी तो रिकॉर्डिंग में डिस्टर्बेंस होता था, बिकॉज ही वॉज यूज टू बी सो फन लविंग दैट इट यूज टू टेक टाइम. एंड समटाइम्स म्यूजिक डायरेक्टर हैज टू टेल किशोर कुमार, भाई थोड़ा सीरियस हो जा, गाना गाना है, रिकॉर्डिंग करना है. सो आई थिंक हमारी जीवन में एक सीख जो हमको मिलती है कि हम सबसे दोस्ती करें. किशोर कुमार से हमें ये सीखने को मिलता है कि हम सबसे दोस्ती करें और अपने लाइफ को एंजॉय करें और अपने काम को सबसे ज़्यादा एंजॉय करें. और वो जिस पैशन से गाते थे और जिस तरीके से गाते थे, उनका जो स्टाइल था, वो सही मायने में वो सबके मित्र थे. इसलिए मैंने सोचा कि लेट मी स्टार्ट बाय हाईलाइटिंग हाउ फ्रेंडली किशोर कुमार वॉज एंड व्हाट अ फ्रेंडली नेचर पर्सन दैट ही वॉज एंड व्हाट एन अमेजिंग अमेजिंग टैलेंट दैट ही हैड. एंड किशोर कुमार एक जीनियस थे. वो उनका कोई ऐसा प्लेबैक, ऐसा कोई क्लासिकल सिंगिंग में ही डिड नॉट हैव एनी ग्रेट ट्रेनिंग. ऐसे क्लासिकल सिंगर के गुरु या वो बचपन से सीखे ऐसा कुछ भी नहीं था. ही वॉज अ जीनियस, एन एब्सोल्यूट जीनियस. अगर क्रिकेट का मैं एग्जाम्पल ले तो मैं ये बोल सकता हूँ कि मोहम्मद रफ़ी साहब म्यूजिक के गावस्कर थे तो किशोर कुमार विव रिचर्ड्स थे. और वो ऐसे ऐसे गाने गाते थे जैसे चला जाता हूं किसी की धुन में. वो मैं गाना भी नहीं चाहता क्योंकि मैं समझता हूं कि ये एक वो गाना है जहां पर वो यॉडलिंग करते हैं और एक अलग तरीके से गाना गाया उन्होंने. वो सिर्फ और सिर्फ किशोर कुमार ही वो गा सकते हैं. आई डोंट वॉन्ट टू रिस्क इवन अटेम्प्टिंग दैट सॉन्ग चला जाता हूं किसी की धुन में, धड़कते दिल के आसानी लिए. आई मीन वो एक बहुत ही अलग शैली है और कुछ गाने जो हैं वो उस पर्टिकुलर सिंगर के लिए बने हुए हैं और सिर्फ किशोर कुमार ही उस गाने को गा सकते थे. और जो अंदाज का एक गाना है जो उनका बहुत पॉपुलर हुआ था, वो भी किशोर कुमार ही गा सकते थे. एक चतुर नार बनके सिंगार जो पड़ोसन का गाना है, एक ऐसा जबरदस्त पिक्चराइजेशन और एक ऐसा जबरदस्त गीत वो उस पिक्चर में प्रेजेंट किया गया, जहां पर एक एक तरफ मनाड़े साहब हैं जो बहुत ही क्लासिकली ट्रेन सिंगर हैं और उस वो अपने क्लासिकल शैली में मजाकिया अंदाज में महमूद के लिए प्लेबैक सिंगिंग कर रहे हैं. और किशोर कुमार साहब उसमें वो खुद प्रेजेंट भी है, इज एन एक्टर, और वो सुनील दत्त के लिए प्लेबैक सिंगिंग कर रहे हैं. और वो जिस तरीके से किशोर कुमार ने उस गाने को गाया है, एक चतुरनार बनके सिंगार पड़ोसन, इट्स अ क्लासिक इन म्यूजिक, इन कॉम्पोजिशन, इन द वे इट हैज बीन एनएक्टेड.
एंड वन ऑफ द फाइनेस्ट फिल्म्स, मैं कहता हूँ जीवन में अगर आपने पड़ोसन नहीं देखा है तो आज ही पड़ोसन देखिए। बहुत जरूरी है कि आप लाइफ को एंजॉय करें और आपको छोटी छोटी बातों में खुशियां मिले, और पड़ोसन एक ऐसी फिल्म है जो आपको खुशी देती है और उसका अंदाज बहुत अलग है। ब्रिलियंट एक्टिंग बाय सुनील दत्त, सायरा बानो, महमूद साहब एंड ऑफ कोर्स किशोर कुमार। सो किशोर कुमार इन द 60s वाज एन एक्टर एंड अ सिंगर। ही वाज नॉट प्राइमरली ओनली अ सिंगर, ही वाज आल्सो एन एक्टर। उन्होंने बहुत सारे हिट फिल्म्स किए, चलती का नाम गाड़ी, उन्होंने हाफ टिकट में भी काम किया है, ऐसे बहुत सारे मूवीज में किशोर कुमार ने एक्टिंग की है। लेकिन उनका जो गाने का टैलेंट था वो तो था ही, बिकॉज रफ़ी साहब रूल्ड बॉलीवुड एज अ प्लेबैक सिंगर इन द 1960s अमंग्स द मेल सिंगर्स, एंड किशोर कुमार वॉज ऑलवेज देयर, इज ऑलवेज डूइंग वेरी वेल। लेकिन एक दौर आया 1970s में जब किशोर कुमार ने सबको पीछा छोड़ दिया, और जिन जिन लोगों के लिए रफ़ी साहब गाना गाते थे वो सबके लिए किशोर कुमार नाउ बिकेम द वॉइस ऑफ दोज एक्टर्स, वेदर इट वॉज राजेश खन्ना और वेदर धर्मेंद्र, वेदर इट वॉज देवानंद, वेदर इट वॉज एनी अदर पॉपुलर स्टार ऑफ दैट एरा, एंड किशोर कुमार वॉज ऑलवेज देयर। एंड किशोर कुमार लाइफ चेंज्ड एज अ प्लेबैक सिंगर इन 1969 फ्रॉम द फिल्म आराधना, जब आर डी बर्मन साहब ने किशोर कुमार को उस पिक्चर में लिया था, क्योंकि वो म्यूजिक एक्चुअली ओरिजिनली दिया है एस डी बर्मन साहब ने, जो आर डी बर्मन साहब के पिताजी थे, और लेकिन वो बीमार पड़ गए शूटिंग के दौरान, तो आर डी बर्मन हैड टू टेक ओवर, एंड इंस्टेड ऑफ गोइंग अहेड फॉर मोर सॉन्ग विद रफ़ी ही चोज किशोर कुमार, एंड फ्रॉम देयर अ बिग टर्निंग पॉइंट हैपेंड इन द लाइफ ऑफ किशोर कुमार, एंड देयर वाज अ ग्रेट पार्टनरशिप। लाइक क्रिकेट में भी हम पार्टनरशिप्स की बातें करते हैं, बैटिंग पार्टनरशिप्स की बातें करते हैं, बॉलिंग पार्टनरशिप्स की बातें करते हैं, तो म्यूजिक और प्लेबैक सिंगिंग में भी, बॉलीवुड में भी बड़े बड़े पार्टनरशिप्स हुए, जैसे आर डी बर्मन, गुलजार साहब और किशोर कुमार, उन्होंने मिलकर बहुत सारे गाने साथ में किए। आंधी एल्बम, आंधी फिल्म की एल्बम आज भी बहुत पॉपुलर है। तो सो आर डी बर्मन किशोर कुमार पार्टनरशिप वॉज वन ऑफ द हाईलाइट्स ऑफ द बॉलीवुड इंडस्ट्री। एक एक जो बहुत ही एक एक कहानी आती है, एक एक स्टोरी है किशोर कुमार के बारे में, और बहुत ही डिफिकल्ट गाना उन्होंने गाया जो आर डी बर्मन का कंपोजिशन है, तो वो है मेरे नैना सावन बादो। और जब ये गाना गाना था, इसकी रिकॉर्डिंग होनी थी, तो आर डी बर्मन अप्रोच किशोर कुमार एंड सेड सो लेट्स डू इट, यू आर इफ यू आर रेडी लेट्स डू इट। किशोर कुमार सेड ये बहुत ही डिफिकल्ट गाना है, और आर डी बर्मन साहब ने बोला एक ये पर्टिकुलर राग का नाम लिया, बोला इस राग में ये गाना है एक्चुअली। तो किशोर कुमार ने बोला ये बहुत ही डिफिकल्ट गाना है, पहले काम कीजिए आप लता जी की आवाज़ में इसको रिकॉर्ड कीजिए, फिर मैं इसको सुनूंगा, मैं इसको बायहार्ट करूंगा, और राग वाग छोड़ दो, मुझे राग वाग नहीं समझ में आता ठीक से, लेकिन मैं इस गाने को सुनूंगा और मैं इस गाने को प्रैक्टिस करूंगा और फिर मैं आकर ये गाना गाऊंगा। तो बहुत सारे ऐसे सिचुएशंस हैं हिंदी फिल्म्स में जहां पर द फीमेल वॉइस इज ऑल्सो रिकॉर्डेड द सेम सॉन्ग एंड द मेल वॉइस इज ऑल्सो रिकॉर्डेड द सेम सॉन्ग, लेकिन किशोर कुमार ने जो इस गाने को 7 दिन तक प्रैक्टिस किया, ये बड़ी सीख मिलती है हमें कि आपको कोई सिचुएशन डिफिकल्ट लगता है तो आप उसके लिए अपने आप को प्रिपेयर कैसे कर सकते हैं। किशोर कुमार साहब ने उसको 7 दिन तक उसको प्रैक्टिस किया, लता जी को ठीक से सुना, वो कैसा गाती है उनसे सीखा, और फिर जाकर जो उन्होंने इस गाने को रिकॉर्ड किया है और वो जो स्पिच पे इस गाने को उन्होंने प्रेजेंट किया है, एंड इट इज वन ऑफ द क्लासिक्स इन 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 किशोर कुमार करियर। मेरे नैना सावन बांधो फिर भी मेरा मन प्यासा, फिर भी मेरा मन प्यासा, मेरे नैना सावन बांधो फिर भी मेरा मन प्यासा,
भी मेरा मन प्यासा, बात पुरानी है अपनी कहानी है। सावन के झूले मेरे नैना, सावन बाधो फिर भी मेरा मन प्यासा, फिर भी मेरा मन प्यासा। कितनी खूबसूरत कॉम्पोजिशन आरडी बर्मन साहब का, और किशोर कुमार ने जो चार चांद लगाए इस गाने पे, और राजेश खन्ना के लिए उन्होंने प्लेबैक सिंगिंग किया। सो एक 1970s में जब राजेश खन्ना सुपरस्टार बने आफ्टर आराधना, और जैसे रफी साहब थे, जैसे मुकेश थे, किशोर कुमार ने भी अपने एक्टर्स के उनके करियर में बड़ा योगदान दिया है बाय बीइंग अ ब्रिलियंट प्लेबैक सिंगर फॉर ऑल ऑफ देम। और एंड ही बिकेम अ डिफॉल्ट वॉइस फॉर राजेश खन्ना। ऑफ कोर्स ही सैंग फॉर धर्मेंद्र, ही सैंग फॉर देवानंद, ही सैंग फॉर ऋषि कपूर, ही सैंग फॉर ऑल अदर्स, अमिताभ बच्चन, ही बिकेम द वॉइस ऑफ अमिताभ बच्चन ऑल्सो। हो साथी रे तेरे बिना भी क्या जीना, तेरे बिना भी क्या जीना, हो साथी रे तेरे बिना भी क्या जीना, तेरे बिना भी क्या जीना, तुझ बिन जोगन मेरे रातें, तुझ बिन मेरे दिन बन जा रे, मेरा जीवन जलती भूमि बुझे बुझे मेरे सपने सारे, तेरे बिना मेरी, तेरे बिना मेरी, मेरे बिना तेरी ये जिंदगी जिंदगी ना, तेरे बिना भी क्या जीना, हो साथी रे तेरे बिना भी क्या जीना। तो बच्चन साहब के लिए बहुत सारे गाने गाए किशोर कुमार ने, और अभिमान के भी गाने बड़े पॉपुलर हैं, और उसमें भी ये वॉइस अमिताभ बच्चन है। अमिताभ बच्चन वॉज नॉट सच अ रोमांटिक हीरो, नॉट सच अ सिंगिंग स्टार लाइक राजेंद्र कुमार और राजेश खन्ना, बट स्टिल किशोर कुमार केम टू बी आइडेंटिफाइड ऑल्सो एज द वॉइस ऑफ अमिताभ बच्चन, राइट? सो आई वॉन्ट नाउ सिंग अ फ्यू सॉन्ग्स फॉर यू फ्रॉम सम ऑफ राजेश खन्ना फिल्म, बिकॉज किशोर कुमार हैड अ मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन टू मेक इन द लाइफ ऑफ राजेश खन्ना, और ऐसे इमोर्टल गाने गाए राजेश खन्ना के पीक पे किशोर कुमार साहब ने। आज तक उसको हम सुनते हैं तो बड़ा मजा आता है, और एक नॉस्टैल्जिया हमारे जीवन में क्रिएट होता है। आते जाते खूबसूरत आवारा सड़कों पे, कभी कभी इत्तेफाक से कितने अनजान लोग मिल जाते हैं, और उनमें से कुछ लोग भूल जाते हैं, कुछ याद रह जाते हैं, और उनमें से कुछ लोग भूल जाते हैं, कुछ याद रह जाते हैं। एक अजनबी हसीना से यूं मुलाकात हो गई, फिर क्या हुआ
पूछो ना तुम, कुछ ऐसी बात हो गई चिंगारी, चिंगारी कोई भड़के तो सावन उसे बुझाए, सावन जो अगन लगाए उसे कौन बुझाए, उसे कौन बुझाए। एक जो मेरा फेवरेट चाइल्डहुड का गाना है, आर डी बर्मन साहब का कंपोजिशन है, फिल्म है अमर प्रेम जो बहुत बड़ी हिट हुई थी, और वो जो डायलॉग था उस पिक्चर में, पुष्पा आई हेट टीयर्स, राजेश खन्ना के इमोर्टल डायलॉग डिलीवरी के वजह से इतना पॉपुलर हुआ था, वो आज भी लोग उस नॉस्टैल्जिया को याद करते हैं, उस फिल्म को याद करते हैं। एक बड़ा इमोशनल फिल्म, एक उस जमाने के लिए एक आउट ऑफ द बॉक्स काइंड ऑफ अ मूवी, और उसमें एक थीमेटिक सॉन्ग जो आज भी हमारे जीवन के कॉन्टेक्स्ट को बहुत बढ़िया सा फिट करता है। कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, छोड़ो बेकार की बातों में कहीं बीत न जाए रहना, कुछ तो लोग कहेंगे हमको जो आने देते हैं, हम खोए हैं इन रंग रलियों में, हमने उनको भी छुप छुप के आते देखा इन गलियों में, ये सच है बात नहीं, तुम बोलो ये सच है ना, कुछ तो लोग कहेंगे। देखिए क्या पावर है लिरिक्स का, क्या पावर है म्यूजिक का, क्या पावर है इस गाने की सीख क्या है, कि आज भी अब जब भी दुखी होते हैं या कोई हमारे बारे में कुछ बोलता है और हमको अपोजिशन फेस करना पड़ता है, तो हम ये गाना गुनगुनाते हैं कि कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। हिंदी फिल्म म्यूजिक में एक सबसे बढ़िया बात क्या है कि हर सिचुएशन के लिए गाना है, खुशी के लिए गाना है, गम के लिए गाना है, बर्थडे के लिए गाना है, नेचर के लिए गाना है, हर हर कोई सिचुएशन में आप अपने आप को पाएंगे, तो उस सिचुएशन के लिए आपको कोई ना कोई एक गाना मिल जाता है। सो किशोर कुमार जब वो एक्टर्स के लिए गाते थे, जब वो प्लेबैक सिंगिंग करते थे, तो वो कैरेक्टर आपके सामने दिखाई देता है, वो फिल्म कैरेक्टर। सो अगर इफ यू सिंगिंग फॉर अमिताभ बच्चन, देन यू कैन विजुअलाइज अमिताभ बच्चन एज इफ अमिताभ बच्चन इज सिंगिंग। इफ यू सिंगिंग फॉर धर्मेंद्र, देन यू विल फील एज इफ सिंगिंग फॉर एज अ धर्मेंद्र इज सिंगिंग दैट सॉन्ग। सो दिस वॉज ट्रू फॉर रफी साहब ऑल्सो, दिस वॉज ट्रू फॉर किशोर कुमार ऑल्सो। और धर्मेंद्र पे जो पिक्चराइज किया गया, सबसे आइकॉनिक गाना किशोर कुमार साहब का, पल पल दिल के पास तुम रहती हो, जीवन मीठी प्यास ये कहती हो, पल पल दिल के पास तुम रहती हो। थोड़ा मैं स्पॉन्टेनियसली गा रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं कहीं अगर लिरिक्स का कुछ चूक हो जाए तो मुझे माफ कर देना, बट जस्ट कैच द एसेंस ऑफ व्हाट आई एम ट्राइंग टू से। एक और गाना जो मुझे बहुत पसंद है, जो धर्मेंद्र पे पिक्चराइज किया गया है, क्या नजारे क्या सितारे सबको है इंतजार, सब है बेकरार तो कब सब देखेगी,
हर गली में, हर गली में देखेगी मेरा प्यार, प्यार की बाहर तो जब सब देखेगी, क्या नजारे क्या सितारे। तो आप देखिए वो धर्मेंद्र इमेज को किशोर कुमार अपने गाने के द्वारा किस तरीके से उन्होंने उस मैको इमेज को उस गाने के थ्रू जिंदा किया। दैट वॉज द ग्रेटनेस ऑफ किशोर कुमार। किशोर कुमार ऑल्सो बिकेम द वॉइस ऑफ देवानंद। पन्ना की तमन्ना है के हीरा मुझे मिल जाए, चाहे मेरी जान जाए चाहे मेरा दिल जाए। अरे ओ तरारू, हीरा तो पहले ही किसी और का हो चुका, हीरा तो पहले ही किसी और का हो चुका, किसी की मद भरी आंखों में खो चुका, यादों की बस धूल बन गया दिल का फूल। सो देवानंद के ऊपर और भी बहुत खूबसूरत गाने किशोर कुमार ने गाए हैं और देवानंद के करियर को भी 70s में उन्होंने बहुत आगे बढ़ाया। एक बहुत ही टचिंग स्टोरी जो मैं आप लोगों के साथ किशोर कुमार और एसडी बर्मन साहब के बीच का जो रिलेशनशिप था उसके बारे में मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। और एक गाना एक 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 गाना रिकॉर्ड किया गया फिल्म मिली से, और ये गाना बहुत पॉपुलर हुआ, बहुत साहब का लास्ट कॉम्पोजिशन था उनके लाइफ का, और वो बीमार थे, अस्पताल में थे, के साथ उनके हेल्प के साथ इस गाने को उन्होंने रिकॉर्ड किया इन द एब्सेंस ऑफ एसडी बर्मन बिकॉज ही वाज नॉट वेल, एंड दैट टर्न्ड आउट टू बी एसडी बर्मन साहब्स लास्ट कॉम्पोजिशन। और आप यूट्यूब में जा सकते हैं और किशोर कुमार किस तरीके से उनका रिलेशनशिप एसडी बर्मन के साथ अपनी आवाज में डिस्क्राइब करते हैं इसको आप सुन सकते हैं। और ये गाना बहुत ही उसमें दर्द है और इसमें से हमको बड़ी सीख मिलती है कि आप अपने काम में इमोशंस को कैसे डालें, एक पूरा कमिटमेंट को कैसे लाएं, और जब एक सिचुएशन आपके खिलाफ हो जाता है फिर भी आप उस सिचुएशन के अंदर डूब कर हाउ यू कैन डू योर बेस्ट। कुछ लाइनें मैं इस गाने का सुनाना चाहता हूं, आई होप यू विल एंजॉय दिस। बड़ी सुनी सुनी है जिंदगी, मैं खुद से हूँ यहाँ अजनबी अजनबी। बड़ी सुनी सुनी है his ability to raise his voice, modulate, and you can see that same power in Kishore Kumar also. And when I'm going to sing to you the next few lines of this song, you will see how this power stands out from Kishore Kumar. कभी एक पल भी कहीं ये उदासी दिल में कभी मुस्कुरा कर दबे पावा कर दुख मुझे छू ले न कर मुझसे गम मेरे दिल लगी ये दिल लगी। बड़ी सुनी सुनी है जिंदगी
ये जिंदगी. So there is a terminology called as the pathos of Kishore, his ability to bring out the deepest of emotions. Zindagi ka safar hai ye kaisa safar, koi samjha nahi, koi jana nahi. Zindagi ka safar है ये कैसा सफर, कोई समझा नहीं, कोई. और लिरिसिस्ट जब गाने लिखते हैं तो वो अपना एक इमोशन डालते हैं, एक फीलिंग डालते हैं, लेकिन फाइनली जो प्रेजेंटेशन वो सिंगर को करना है, अगर वो सिंगर अपना उतना ही जान वो अपने गाने में नहीं डाले, उस गीत में नहीं डाले, उस उन शब्दों में नहीं डाले, तो वो गाने में वो चार चांद नहीं लगते जो एक लिरिसिस्ट या म्यूजिक डायरेक्टर ने उसका एक उन्होंने एक इमेज बनाया होगा, या वो जिस तरीके से चाहते हैं कि वो गाना निकल कर आए. दिस वाज द ग्रेटनेस ऑफ पीपल लाइक किशोर कुमार और मोहम्मद रफी साहब और मुकेश साहब और मन्ना डे. दे कुड जस्ट ब्रिंग आउट द बेस्ट ऑफ their, you know, talents, and they owned the script, they owned the lyrics, they owned the music. तो आप कोई कंपनी में काम करते हैं, आप कोई भी रोल प्ले कर रहे हैं अपने लाइफ में, as a family person, as a professional, you have to own what you are doing. Then the best comes out and it starts looking as if ये आप ही ने लिखा है, आप ही ने कंपोज किया है और आप ही ने गाया. किशोर कुमार मल्टी टैलेंटेड, नॉट अ ट्रेन्ड सिंगर, बट ही वाज आल्सो अ कंपोजर, ही वाज आल्सो एन एक्टर, ही वाज आल्सो अ सिंगर. ही हाईली बेनिफिटेड फ्रॉम द मेंटरिंग ऑफ एसडी बर्मन एंड आरडी बर्मन, एंड ही सैंग विद सम फैबुलस को आर्टिस्ट लाइक फ्यू सॉन्ग्स विद इवन मोहम्मद रफी. एंड एक जो गाना मोहम्मद रफी साहब के साथ उनका बड़ा फेमस हुआ था फिल्म दोस्ताना से, वो जो दोस्ती का गाना है वो बड़ा फेमस हुआ था. बने चाहे दुश्मन जमाना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा. सो दिस इज अ नेशनल एंथम फॉर फ्रेंडशिप, एंड ही हैड ग्रेट को सिंगर्स लाइक लता मंगेशकर, आशा भोसले, विथ होम ही हैड ही सैंग सम अमेजिंग डुएट्स. तो चलिए हम इस कार्यक्रम के अंत की तरफ अग्रसर हैं, हम बढ़ रहे हैं. हिंदी पिक्चर के गाने होते क्या हैं? हिंदी पिक्चर के गाने होते हैं एक कॉन्वर्जेशन, एक डायलॉग्स, एक बातचीत करने का जरिया, एक तरीका. और किशोर कुमार जैसे सिंगर्स इस कॉन्वर्जेशन को म्यूजिक का जब रूप देते हैं और जिस तरीके से उसको प्रेजेंट करते हैं, तो ऐसा लगता है कि ये एक्चुअली गाना नहीं गा रहे, हमसे कुछ बोल रहे हैं. तो ऐसा ही गाने के साथ आई वॉन्ट टू एंड द शो टूडे एंड एंड दिस ट्रिब्यूट टू द ग्रेट लेजेंडरी किशोर कुमार. आप जब इस शो से एग्जिट कर लेंगे और जब लोग आपसे पूछेंगे कि कैसा रहा एंटरटेनर शो, मैंने सुना किशोर कुमार के बारे में था, कैसा रहा, तो आप भी ये गाना गुनगुना कर उनको जवाब दे सकते हैं. ये दुनिया वाले पूछेंगे मुलाकात हुई क्या बात हुई, ये बात किसी से ना कहना. ये दुनिया वाले पूछेंगे मुलाकात हुई क्या बात हुई, ये बात किसी से ना कहना. ये दुनिया वाले पूछेंगे ओ ये बात
बात अगर कोई पूछे क्यों नैन तेरे झुक जाते हैं, तुम कहना इनकी आदत है, ये नैन यूं ही शर्माते हैं। तुम लोगों से ये ना कहना सावरिया से लगे नैना, सावरिया से लागे नैना, ये दुनिया वाले पूछेंगे मुलाकात हुई क्या बात हुई, ये बात किसी से ना कहना, ये दुनिया वाले पूछेंगे। सो दैट वॉज अ ट्रिब्यूट टू द ग्रेट किशोर कुमार, जिनके जीवन से आज हमने सीखा कि आप अपने शिद्दत से कैसा काम करें, आप अपने अपने काम से प्यार कैसे करें, सबसे दोस्ती कैसे करें, मस्ती मजाक में काम करते रहे, मजे से काम करते रहे, जहां डिफिकल्टी आती है हम सही तरीके से उसको प्रैक्टिस कैसे करें, हम उसको डिलीवर कैसे कर सकते हैं। तो इसी के साथ आई वुड लाइक टू साइन ऑफ फ्रॉम द एंटरटेनर शो टुडे, लेजेंड्स ऑफ बॉलीवुड सीरीज, अ ट्रिब्यूट टू किशोर कुमार। होप यू रियली एंजॉयड इट एंड होप यू हैड अ वंडरफुल इवनिंग, and I'll be back very soon with one more episode of Legends of Bollywood in the Entertainer Show. Till then, please do take good care of yourself, and yes, please do share your feedback about this little show that I did, and I hope I could add some value to your life. And isi ke saath gaate gaate hum is show ko khatam karte hain. Gaata rahe. मेरी मंजिल है कहीं बीते ना ये रातें, कहीं बीते ना ये दिन, ओ गाता रहे मेरा दिल। So ladies and gentlemen, God bless you, thank you very much, and take good care of yourself, and I'll be back very soon with one more episode of the Entertainer Show, a tribute to one more legend in the Legends of Bollywood series. God bless you and thank you very much.